इनकी है पहचान। सेल्फी वो भी पटरी पर, गप्पू भैया गजब इंसान, हाथ कट गया पैर कट गया, किसी तरह बच गई जो जान। स्वचलित सीढ़ी दिखे ना इनको, जा सकते हैं इनके प्राण। जान गंवाने के तरीके आसान, लापरवाही इनकी पहचान। भैया बड़े महान, लापरवाही इनकी है पहचान। क्या इतनी सस्ती है आपकी जान? याद रहे, आप गप्पू न बने। अपनी न सही अपने परिवार की चिंता जरूर करें। उत्तर मध्य रेलवे द्वारा जनहित में जारी।